बर्फपूश वादी में बजती हुई एक खामोश घंटी। सर्दियों की लंबी रात के बाद सुबह आहिस्ता आहिस्ता उतरे। पहाड़ सफेद बर्फ की चादर ओढ़े खामोश खड़े थे। दरख्तों की शाखों पर बर्फ के नन्हे जरे यूं चमक रहे थे, जैसे किसी ने रोशनी को खामोशी में कैद कर दिया हो। वादी में दूर कहीं एक पुराना सा इबादत खाना था। इसकी छत पर बर्फ जमी हुई थी और दरवाजे पर वक्त के निशान सबत तो उसके मीनार में एक पुरानी घंटी लटक रही थी। हवा चली तो घंटी ने बहुत आहिस्ता एक मध्यम सी सदा दी, न बहुत ऊंची न बहुत दूर तक गहरी वारी, मगर उसे एक आवाज पूरी वादी की खामोशी को मानी दे दी है। मैं देर तक वही खड़ा सुनता रहा, और फिर मुझे तुम याद आए, क्योंकि तुम्हारी याद भी मेरे दिल में ऐसी ही एक खामोश घंटी की मानंद हो। वो शूर नहीं करती, दिल को बेचैन नहीं बनाती, बस कभी कभी रूह की बर्फानी वादी में एक मुद्दम सी सदा बनकर सब कुछ जिंदा कर देती है। मुझे याद है जब तुम करीब थी, तब हर दम बहार की पहली सुबह जैसा लगता था। हवा में खुशबू थी, बातों में रोशनी थी, और दिल में किसी अनजाने यकीन का सुकून। फिर वक्त की बर्फ गरी, रास्ते सफेद हो गए, कदमों के निशान मिट गए और जिंदगी अपनी खामोश रफ्तार से आगे बढ़ गई, मगर कुछ आवाज़ें बर्फ के नीचे भी जिंदा रहती है, वो वक्त के साथ
मगर खत्म नहीं होते अब तुम्हारी याद मेरे लिए इंतजार नहीं। ऐसी दुआ जो ज़माने से नहीं, दिल की खामोशी से अदा होती है। सुबह मुकम्मल रोशन हो सकी है। सूरज की किरणें बर्फ पर सुमराम बिखेरे और वो पुरानी घंटी हवा के साथ फिर एक बार आहिस्ता से बजती है। खामोश मुधम और हमेशा की तरह सच्ची मेरे दिल की बर्फ पुश वादी में बजती हुई वो खामोश घंटी हो, जिसकी आवाज न कानों से सुनाई देती है, न लफ्जों में लिखी जा सकती है, निगल जिसकी बाज कश्ते आज भी मेरी रूह की गहरा